सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज चैनल की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि इस वीडियो को पूरा देख करके जाना और ध्यान पूर्वक सुन करके जाना। आज हम आपको कुछ अलग से जानकारियां बताएंगे जो बहुत ही जरूरी हैं। मैं आपको बता दूं, हाल फिलहाल में या कुछ समय पहले आंगनबाड़ी बहनों को लेकर के क्या क्या बातें चर्चाओं में रहीं, क्या क्या वो बड़ी जानकारियां चर्चाओं में रहीं जिनको लेकर के आज तक कोई भी बदलाव भी देखने को नहीं मिला। तो आइए देखते हैं आखिर उन बड़ी खबरों से तमाम प्रचार प्रसार होने के बावजूद भी सरकार प्रशासन ने आंगनबाड़ी बहनों को आखिर क्या वो सुविधाएं उन चीजों के हिसाब से क्या प्रदान करी जिनके लिए वो आवाजें भी उठाई गई। तो देखिए, अभी हाल ही में आपको बता दें, मामला आपने देखा था कि बिहार विधानसभा में विधायकों के बीच में जोरदार हंगामा हुआ। और यह हंगामा क्यों हुआ? क्योंकि बिहार में जब बहनों ने प्रदर्शन किया था, सड़कों पर थीं, तो बिहार प्रशासन ने किस तरह से उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया और किस तरह से बहनों को चोटें आई। बहुत सारी चीजें थी, किसी ने धक्का दिया, कुछ तो ऐसे सब देखने को मिला। जबकि आंगनबाड़ी बहनें जो प्रदर्शन कर रही थीं वो शांतिपूर्ण ढंग से कर रही थीं और फिर भी लंबे समय से कर रही थीं। 29 सितंबर से बहनें मैदान में थीं। उसका वजह यह था कि कई बार पहले भी बहनें जब मैदान में आ चुकी थीं तो उन सभी बार की जो वार्ताएं हैं उनको विभाग ने माना नहीं था। धरना खत्म करने के लिए तो बस कह दिया, सहमति बना ली, लेकिन उन सहमतियों को लागू विभाग ने नहीं किया, जिसके चलते दोबारा बहनों को मैदान में आना पड़ा था। जिसके बाद बहनें 29 सितंबर को धरने पर बैठी, पूरा अक्टूबर महीना बैठी रहीं, नवंबर में भी आधे से ज्यादा बैठी रहीं। उसके बावजूद भी आपने देखा कि सरकार ने उनकी नहीं सुनी, ना वार्ता की, ना उनकी समस्याओं का कोई जो है समाधान निकाला। जैसे कि जो सहमतियां बनी भी थी पहली वाली, उनको लागू नहीं किया। तो अगर सहमतियां बन जाती हैं, लागू नहीं की जाती, तो वार्ता विफल ही समझी जाती है। क्योंकि वार्ता का मतलब क्या? समस्या समाधान हुआ नहीं ग्राउंड लेवल पर, बस खाना पूर्ति कर दी गई। इन्हीं सब चीजों के चक्कर में कार्यकर्ताएं मैदान में उतरी थी। लेकिन वहां पर हुआ क्या? बहनों के साथ जो है उल्टे कार्रवाइयां की गई, आप सबको पता है। और यहां पर जो भी तरह से सबने, पूरे देश ने उन चीजों को देखा। अब वहीं यही बात ऐसा नहीं है कि केवल मीडिया, सोशल मीडिया में ही गूंजती रह गई। उन मामलों को विधायकों ने भी विधानसभा में जोरदार ढंग से उठाया था, क्योंकि सत्र उस समय चल रहा था, इसीलिए बहनों ने विधानसभा का घेराव करना चाहा था। तो विधायकों ने अंदर खूब आवाज उठाई। आइए उस पर प्रकाश डालते हैं कि अंदर क्या हुआ। लिखा गया था कि बिहार की राजधानी पटना में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता ने अपनी मांगों को लेकर के बिहार विधानसभा घेराव किया। प्रदर्शनकारी का विरोध रोकने के लिए पुलिस ने पहले लाठीचार्ज किया, वहीं आंगनबाड़ी सेविकाओं पर लाठीचार्ज की गूंज बिहार में विधानसभा और विधान परिषद दोनों सदनों में सुनाई दी। यानी जो बहनों के साथ सड़कों पर किया गया प्रशासन की तरफ से, सरकार की तरफ से, उसकी आवाज विधायकों ने विधानसभा में जो है उठाया और विधान परिषद में भी उठाया, यानी दोनों सदनों में उठाया गया। तो सदन के अंदर और सदन के बाहर बीजेपी विधायक और विधान पार्षद, इन्होंने जबरदस्त हंगामा भी किया। विधान परिषद की कार्रवाई 12 बजे शुरू होते ही बीजेपी विधान पार्षदों ने नीतीश सरकार को घेरने की कोशिश की। तो देखिए यहां पर मामला क्या है। अब बहुत से लोग तरह तरह की सोच रखेंगे। तो बहुत से लोग कहेंगे कि नीतीश सरकार गलत है, बिहार सरकार सही है, बीजेपी सरकार सही है, उन्होंने आंगनबाड़ी की वहां पर आवाज उठाई। तो देखो, सही गलत की बात नहीं है, सरकार सही गलत की बात यहां पर नहीं है, कार्यकर्ता बहनों के साथ वहां गलत हुआ, बात इसकी है। और सब जानते हैं बहुत से स्टेटों में बीजेपी की सरकारें खूब पैसा दे रही हैं बहनों को। जैसे एमपी में देख लो, काफी मिल रहा 13-14, अभी एक राज्य का और देखा था, हरियाणा में 14 हो गया। ऐसे और भी स्टेट हैं खूब, मतलब ठीक ठाक दे रही। वहीं ऐसे भी हैं जो और भी राज्य ठीक ठाक दे रहे। लेकिन यूपी में अगर देखोगे तो बीजेपी ही सरकार है, वादा भी किया लेकिन दे कुछ नहीं रहे। तो जरूरी नहीं है बीजेपी सत्ता में हो तो सब आपको दे देगी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वहां पर सरकार है तो आगे नहीं देगी। वहां पर नीतीश सरकार, उन्होंने जो भी किया वो भी वहां पर गलत था। बहनों के साथ में उनका मानदेय वृद्धि, उनकी समस्या समाधान करने की बजाय उन पर लाठीचार्ज, उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल, उनको धक्के देना, ये सब बातें आम निकल के आई।
जिसको बीजेपी विधायकों ने खूब जमकर के आवाज उठाया, जिसके लिए वहां के बीजेपी विधायकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद है। वो इस बात के लिए कि उन्होंने अपने वहां की बहनों की आवाज को सदन में उठाया, जो उनका कर्तव्य था उसको उन्होंने निभाया। तो देखिए, इसीलिए मैं कहता हूं, पार्टी भक्तियों के चक्कर में ना पड़ो, आप जीवन भर करते रह जाएंगे, हाथ में कुछ नहीं आएगा। हमें यह देखना है कि हमारी बहनों के लिए कौन क्या कर रहा है, कौन से स्टेट में, आप उसको सपोर्ट करें। तो इसीलिए मेरी मांग यही होती है, सत्ताधारी सरकार सुने कि अच्छी बात है कि वो बहनों की समस्या समाधान करें, नहीं तो विपक्ष फिर उसके लिए लड़े, बहनों के हक के लिए वो चीजों को करे। तो यहां पर आवाज भाई उठाई गई, लेकिन उस आवाज को उठाने के बाद मैं कहना चाहूंगा, क्या उन बीजेपी विधायकों की आवाज उठाने के बाद उसका कोई सार्थक परिणाम देखने को मिला? तो आप सब कहेंगे नहीं मिला। रीजन उसका यह है, विधानसभा में भी आवाज उठी, विधान परिषद में भी आवाज उठी, और उसके बावजूद बाहर विधानसभा के भी आवाज को उठाया विधायकों ने, सबने किया। सोशल मीडिया में भी खूब प्रचार प्रसार हुआ, लेकिन मीडिया उस कदर उन चीजों को नहीं दिखाई जो बड़े मीडिया चैनल हैं जिनको दिखाना चाहिए था, उन्होंने नहीं दिखाया। थोड़े बहुत ने दिखाया, उनको बहुत बहुत धन्यवाद है इस बात का। लेकिन कहना चाहूंगा कि उल्टे बहनों के ऊपर आज भी हजारों की तादाद में सेवाएं समाप्त कर दी गई। तो अभी भी उन विपक्ष के नेताओं को, विधायकों को आवाज उठाते रहनी चाहिए और एक प्रेशर बनाना चाहिए सत्ताधारी सरकारों पर कि इस तरह से की जाने वाली कार्रवाई, उन पर थोड़ा अंकुश लगाया जाए। प्रदर्शन कर रही महिलाओं को जो शांतिपूर्ण ढंग से कर रही हैं, उनके साथ इस तरह का बर्ताव हुआ वो भी गलत था, और अब उनको टारगेट किया जा रहा है, उनको नौकरी से हटाया जा रहा है, उनकी सेवाएं समाप्त हो रही हैं। हजारों की तादाद में मैंने आप सबको दिखाया भी है, बहनों की सेवा समाप्तियां की गई हैं, उनके लेटर सबके जारी हो चुके हैं। तो उनकी नौकरियां छिन गई हैं, उनके सामने अब आर्थिक स्थितियों का संकट खड़ा होगा। तो कहने का मतलब है अभी जो हालात हैं वो ठीक नहीं है, तो इस पर थोड़ा संज्ञान वहां पर लिया जाए। जो भी पक्ष विपक्ष के सपोर्टर लोग हैं वो बहनों को सेवा समाप्तियों वाले आदेशों को विभाग को बोले कि वो वापस लें। और उसके अलावा यहां पर आवाजें मैं कहना चाहूंगा उठती हैं, कभी कभार जोरदार तरीके से, लेकिन वो सिमट के रह जाती। सत्ताधारी अगर कुछ देना ना चाहें तो वो चवन्नी नहीं देते, ये एक कड़वा सत्य है। फिर फर्क नहीं पड़ता बीजेपी पार्टी के थे या कांग्रेस के थे या किसी अन्य पार्टी के थे, जिनको देना है वो दे देते हैं, चाहे बीजेपी के हो चाहे कांग्रेस के हो। जिनको नहीं देना, चाहे बीजेपी के हो चाहे कांग्रेस के हो, वो नहीं देंगे तो नहीं देंगे। इस बात को आप गांठ बांध लीजिएगा। इन चीजों को आप अलग अलग राज्यों में जब अपनी नजर को, पैनी नजरों को दौड़ाएंगे तो आप महसूस करेंगे इस बात को कि यह बात कटु सत्य है। एक राज्य जहां बीजेपी सरकार सत्ता में वहां पैसा मिलता, एक राज्य जहां बीजेपी सत्ता में वहां चवन्नी नहीं मिलती, वहां पर बहनों से वादा करके भी कुछ नहीं मिलता। एक राज्य ऐसा जहां कांग्रेस कुछ नहीं दे रहा, एक राज्य ऐसा जहां कांग्रेस दे रहा। आप झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार को ले लो, उन्होंने वादे किए हैं, उनको पूरा भी किया है समय के हिसाब से। तो चीजों को देखो, अगर देखा जाए तो चीजें अलग अलग स्थितियों में देखने को मिलेंगी। आप सब भाई बहन इन चीजों को किस नजरिए से देखते हैं कमेंट में बताइएगा। अब हम आपको एक बात और बता दें, ऑल इंडिया अब उन पुराने मुद्दों को भी उठाएगा, चैनल पर लाएगा, जो हाल फिलहाल में या लंबे समय में बहनों को कहीं सौगातें बट रही थी, कभी कुछ बट रहा था, इस तरह के मैटर सामने आए, उन सब चीजों पर, पहलुओं पर चर्चा करेगा अगले कुछ 4-5 दिनों तक। तो आने वाले समय के जो वीडियो हैं वो बहुत ही अच्छे और स्पेशल रहने वाले हैं, खास तौर पर हमारी बहनों की आवाज को बुलंद करने के लिए। खबरें तो आप हमेशा से देखते रहे हैं, देखते रहेंगे, लेकिन अब के जो खबरें आएंगी वो कुछ अलग होंगी, वो बहनों के हक के लिए होंगी, उनके लिए 4 शब्द होंगे। तो प्लीज सपोर्ट करना, लाइक शेयर कमेंट सब करना, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना। अब देखिए, यहां पर सेविका बहनों पर वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ था, मीडियाओं में खूब चर्चाएं हुई और विधानसभा में आवाज उठाई गई पटना में, वो भी चर्चाओं का विषय बना रहा। खैर, आगे भी कुछ चीजों के बारे में बात कर लेते हैं, वरना एक ही खबर को लेकर के पूरा वीडियो हो जाएगा तो हो सकता है बहुत से लोगों को इस बात से भी तकलीफ हो जाए। लेकिन बातें कड़वी थी, बोलना जरूरी था, इसलिए मैंने उन चीजों का जिक्र जरूर किया है। कार्यालय निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी लालगंज जो रायबरेली के हैं, उन्होंने 21 नवंबर को अभी भी एक लेटर जारी किया है, जो कि विधानसभा 179 हरचंदपुर के अंतर्गत जो नियुक्त बीएलओ हैं उनकी मीटिंग से जुड़ा हुआ था। और मीटिंग की अगर हम बात करें तो यहां पर उनकी मीटिंग को लेकर के बोला गया था कि 1/1/2024 के आधार पर प्रारूप 6, 7, 8 और 8 के का इनमें प्राप्त किए जाने के बाद उपरोक्त कार्यक्रम के दृष्टिगत आपके विभाग के समस्त बीएलओ की समीक्षा होनी है। उसी संबंधित एक मीटिंग थी जो कि 22 तारीख को मीटिंग थी और यह मीटिंग हो चुकी है। तो ये एक मैटर आया था जो कि काफी लेट मिला। साथ ही देखिएगा, एक और जानकारी है, ये एक बहन है
और दरअसल ये बहन जो है वो सहायिका है। इनका दुख दर्द समझिएगा, ऐसे बहुत सी सहायिका बहनें होंगी जिनके सामने यही समस्या होगी। इन्होंने लिखा, मैं प्रयागराज की आंगनबाड़ी सहायिका बोल रही हूं भैया जी। हम यानी मेरी नियुक्ति 2008 में हुई थी और तब से रिक्त पद पर मैं प्रमोशन चार्ज का भी जो है काम कर रही हूं, ये सब संभाल रही हूं। पर मेरा अब जब प्रमोशन का आया है समय तो एज 51 साल हो गई है, जिसके आधार पर क्या हमारा प्रमोशन नहीं होगा? तो बिल्कुल भाई नहीं होगा, क्योंकि प्रमोशन में एज का भी क्राइटेरिया रखा जाता है, न्यूनतम और अधिकतम जो एज है वो रखी जाती है। तो आपकी एज जो है ज्यादा हो चुकी है तो उस हिसाब से चीजें हैं। और उन्होंने कहा पूरा काम तो पूरा लिया जाता है, और काम पूरा लिया जाता है तो जो इसके लिए क्या विभाग जो है जिम्मेदारी है कि ये बताएं कि 2008 से अब तक हम लोगों का पूरा अतिरिक्त कार्यभार संभाला है, कार्यकर्ती का भी, सहायिका का भी। और उसके अलावा जब प्रमोशन का समय आया तो कहा जा रहा है कि आपकी एज 51 साल हो गई है, जबकि रेगुलर इंटर का पेपर देने वाली एक आंगनबाड़ी सहायिका है और उसके जो है प्रमोशन दिया जा रहा है, जो कि सरासर गलत है। देखो वहां पर क्या है उस चीज की तो हम दावेदारी नहीं कर सकते। अगर आपके पास इस बात के कोई साक्ष्य सबूत हैं तो आप चाहें तो इस जो है इस संबंधित कार्रवाई आगे जो है सूचना भेज सकते हैं डीएमईएम को, और उल्टे कार्रवाई उन पर हो जाएगी अगर कुछ ऐसा है, अगर नियमों के विरुद्ध चीजें हैं। बाकी रही बात 51 साल उम्र होने की, उसके बाद नौकरी मिलना, तो हाँ ये तो संभव नहीं है, लेकिन हाँ इस पर विभाग सरकार को सोचना चाहिए। एक बहन ऐसी भी होती हैं जो बहनें लंबे समय से कई सालों से आंगनबाड़ी का पद खाली होने से सहायिका बहनें वहां पर बेचारी चार्ज संभाल रही होती हैं, और फिर उनकी उम्र ज्यादा हो जाती है तो वो फिर प्रमोशन के दायरे से जब बाहर कर दी जाती है तो बड़ा दुख होता है कि पूरी जिंदगी सहायिका का सैलरी मिला लेकिन काम सहायिका का भी संभाला, आंगनबाड़ी का भी संभाला, यानी दो पदों को एक साथ डबल चार्ज जो है समझ लीजिएगा उन्होंने संभाला, अपने काम को ज्यादा किया। और जबकि अगर वहां आंगनबाड़ी होती तो वो काम को संभालती तो उनको भी गवर्नमेंट को सैलरी देती, लेकिन ऐसी बेचारी सहायिका बहनों को एक्स्ट्रा कोई पैसा नहीं, एक्स्ट्रा काम का कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं। तो यहां पर सरकार जबकि नो वर्क नो पे सरकार कहती है, एक्स्ट्रा पे जो है नहीं देती है एक्स्ट्रा वर्क का, तो इस बात का हमेशा दुख रहता है। आप लोग इस बात से अगर जो है सहमत है तो कमेंट में बताइए। मेरे हिसाब से सरकार को सोचना चाहिए कि आप अगर अतिरिक्त कार्यभार किसी को देते हैं तो कम से कम उसको मेहनताने स्वरूप सैलरी भी दिया जाए उस हिसाब से, ताकि जो है उसको अतिरिक्त कार्यभार का जो काम है उसका सही जो एक फल है वो मिल पाए, और इस बात का उनको पछतावा ना हो। यहां पर प्रमोशन भी हो जाता तब भी बात अलग थी, अब प्रमोशन भी नहीं, पूरी जिंदगी सहायिका की सैलरी मिली, सहायिका का भी काम किया, आंगनबाड़ी का भी किया, तो ये चीजें काफी दुख भरी रहती हैं। सीमा बहने बरेली से उन्होंने एक जानकारी भेजी है, आपका दोस्त दरअसल अजय पाल यह सूचना जरूर सुनाए, नवाबगंज से है, उन्होंने एक ये संदेश टाइप का भेजा है जो कि वायरल हो रहा होगा। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के लिए किसी ने लिखा है, आपसे हाथ जोड़कर विनती है, इस देश में ड्राइविंग लाइसेंस के बिना वाहन चलाना संभव नहीं है और हर किसी के पास ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है, और इसको बनवाने के लिए लगभग 3 से 5 हजार तक का खर्च लग जाता है, और जो हर किसी के लिए संभव नहीं है। आदरणीय मोदी जी से निवेदन है कि किसी तरह आधार कार्ड कैंप लगाकर कम खर्च में बनाए थे उसी तरह ड्राइविंग लाइसेंस भी बनवा दें ताकि हर नागरिक के पास ड्राइविंग लाइसेंस हो जाए। देखो भाई, मैं कहना चाहूंगा आधार कार्ड बनना और ड्राइविंग लाइसेंस बनना जमीन आसमान का अंतर है। इस बात को अगर आप नहीं समझते तो आज मैं आपको समझा देता हूं, आप सब भाई बहनों को। देखो, ड्राइविंग लाइसेंस अलग चीज है, वो एक जिम्मेदारी है किस चीज की, सड़क के नियमों की, कि उसका पालन करोगे तो सही चीजें चलेंगी। ड्राइविंग लाइसेंस हवा में नहीं बन जाएगी। आधार कार्ड बनना वो एक छोटे से बड़े हर नागरिक के लिए हो जाता है, उसमें किसी का कोई दिक्कत नहीं होगा, छोटा हो बड़ा हो कैसा वो आधार कार्ड बनने में क्या दिक्कत होगी, बन जाएगा नया, तो उसमें सरकार बना देगी। ड्राइविंग लाइसेंस भी अगर सोचो आधार कार्ड की तरह सुविधा में बन जाए तो संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि सड़क नियमों का ज्ञान होना जरूरी है, गाड़ी चलानी आनी चाहिए, बहुत सारी चीज जो टेस्ट दिए जाते हैं वो सब होते हैं, तो वो एक प्रक्रिया रहती है कि सड़क के नियमों का पालन करना, एक टेस्ट होता है उसको पास करना होता है, फिर आप चलाने जाओगे तो वो वाला टेस्ट जो आपसे टेस्ट लिया जाएगा, गाड़ी चलाकर दिखानी होती, वो सब तब चीजें बनती हैं। लेकिन इसमें लंबा चौड़ा खर्चा होता है, वो मानते हैं, लेकिन कहना यही है कि आधार कार्ड की तरह ये चीजें बन पाना संभव नहीं है। आधार कार्ड अलग है, ड्राइविंग लाइसेंस अलग है। यहां पर अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर आने वाले समय में विपरीत स्थितियां पैदा हो जाएंगी। आधार कार्ड की तरह अगर डीएल बटने लग गई कि आओ बनवा कर ले जाओ, ना किसी को नियम, सड़क के नियम पता, ना कुछ पता, यही तो दुर्भाग्य देश का। इसलिए सड़क दुर्घटनाएं ज्यादा होती हैं क्योंकि ज्ञान नहीं है लोगों का, कैसे गाड़ी चलानी है, क्या करना है, कैसे करना है, लेकिन वो सब कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि डीएल बनती हैं, बिचौलियों के माध्यम से बनती हैं, पैसा खत्म होता है, ये सब चीजें होती हैं जो कि नहीं होनी चाहिए। मेरे हिसाब से ये सब गलत है।
डीएल बननी चाहिए तब जब जो है चीजें इंसान को सड़क के नियमों का ज्ञान हो और पूरी प्रक्रिया से गुजर के जाएं तो अच्छा रहता है चीजें, ताकि कोई घटनाएं ना हो। ऐसे लोग अगर संख्याएं बढ़ेगी जिनको कुछ पता नहीं है और गाड़ी चलाना नहीं आता, डीएल बन गई, ऐसे चला रहे हैं, इसके देखो नियम है, वही चीजें हैं कि जो समझते हैं वो समझ जाएंगे कि ये वो चीजें अलग अलग हैं। लेकिन हाँ, गवर्नमेंट चाहे तो ये सहूलियत दे सकती है, जैसे वहां दौड़ना भागना ना पड़े और एक ही दिन वहां बुलाया जाए सबको, जैसे लगा करके परीक्षाएं टाइप की जो होती हैं वो ऑनलाइन कराई जाती हैं या ऑफलाइन, वो सब है वो करा लो, और वहां पर जो है गाड़ी चलवा करके अपना दिखा लो, जो टेस्ट ड्राइव होती है वो सब अपना करवा लो, वो चीजें करवा लो, उसके लिए सुविधाएं हाँ बढ़ा दो, ये हो सकता है। लेकिन आधार कार्ड की तरह कैंप लगा करके बस जैसे आधार कार्ड बट रहे हो वैसे डीएल थोड़ी बढ़ जाएंगी। इस बात से आप भाई बहन जो जागरूक होंगे वो हमारी बात से सहमत होंगे कि मैं क्या समझाना चाहता हूं। डीएल एक अलग चीज है, ड्राइविंग लाइसेंस अलग चीज है, वहां पर आपके पास वो योग्यता होनी चाहिए चीजों को आगे करने के लिए, क्योंकि वो लोगों के लिए भी उतना ही जरूरी है और आपके भी फ्यूचर भविष्य के लिए, आपकी सुरक्षा के लिए, आपके परिवार की सबके लिए जरूरी है। तो धन्यवाद दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए, अगले वीडियो में जल्दी आपको